दोस्तों, देखिए मेरे जो शॉप में अभी एक 32 इंच का एलईडी टीवी रिपेयरिंग के लिए आया था और सोचा इसका एक वीडियो बना दूं। तो सेंसई का 32 इंच एलईडी टीवी है, देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर। और इसका जो प्रॉब्लम है ये बैकलाइट का प्रॉब्लम है। इसके बैकलाइट बंद है और स्क्रीन ओके चालू है, स्क्रीन का कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब कभी हम टॉर्च लगा के देखते हैं इसके अंदर तो पिक्चर बारीक दिखाई देता है अंदर अंदर उसका। तो चलिए इसको मैं अभी बैक कवर तो खोला हूँ उसका और उसके वोल्टेज चेक करते हैं, क्योंकि सबसे पहले कभी बैकलाइट का प्रॉब्लम आता है तो बैकलाइट में आने वाले जो वोल्टेज है वो हमें चेक करने पड़ते हैं। तो बैक लाइट की जो वोल्टेज है वो सबसे पहले चेक करेंगे। ये वोल्टेज चेक करने के बाद हमें पता चलेगा कि अपने जो बैक लाइट ही प्रॉब्लम है या अपना सर्किट जो है मदरबोर्ड में वो प्रॉब्लम है। तो उसके लिए हमें सबसे पहले ये देखिए बैक लाइट का जो वोल्टेज है एकदम ओके है, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। और जब हम टीवी ऑन करते स्टैंड बाय से रिलीज़ करते हैं तो वो आके चले जाते हैं, वो जो होता है वोल्टेज। तो ये वोल्टेज आने के बाद वापस चले जाते हैं। तो ऐसे पोजीशन में जो एलईडी का जो सर्किट होता है मदरबोर्ड का ओके होता है। ओके, तो इस तरह से हमने अभी चेक किया है। तो अभी हमें बैकलाइट चेक करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पर जो मदरबोर्ड का एक कैपेसिटर है वो भी फूला हुआ है। तो सबसे पहले हम इसको निकाल के दूसरा लगा के फिर चेक करेंगे, क्योंकि कभी कभी वोल्टेज आते हैं बनते हैं, लेकिन ऐसे कुछ जो कैपेसिटर होते हैं वो भी ख़राब होने के कारण बैकलाइट नहीं चालू होते या बैकलाइट बंद हो जाते हैं। देखिए यहाँ पर वो कैपेसिटर ख़राब हुआ था, तो ये भी हम पहले चेंज करके फिर देखेंगे ऑन करके टीवी को, क्योंकि 99% तो इसका प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन 1% एक चांस होता है कि हम उसको डाल के ही चेक करें। क्योंकि बैकलाइट डालना इतनी आसान बात नहीं है, पूरा टीवी खोलना पड़ता है। स्क्रीन इसका जो सेंसई का जो स्क्रीन होता है ये चिपका हुआ होता है, जल्दी निकलता नहीं है। तो सबसे पहले हमें ये डाल के अभी हम चेक करते हैं कि हमारा जो बैकलाइट का वोल्टेज है ओके होने के बाद भी बैकलाइट चालू नहीं होते। तो एक शंका निकलते हैं यहाँ पर कि कैपेसिटर डालने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व होता है कि नहीं। होना तो नहीं है, लेकिन देखेंगे। यहाँ पर मैं जो बैकलाइट का जो सॉकेट है वो डाल के अभी चेक करता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने लगा दिया है और एक नट भी मदरबोर्ड को लगा दिया, क्योंकि हलचल ना हो जाए मदरबोर्ड की। चलिए यहाँ पर अपना जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व नहीं हुआ। मैंने अभी चेक करके देखा तो कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ। तो हमें जो बैकलाइट है वही खोलने पड़ेंगे और स्क्रीन को भी खोलना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर इसको खोलते हैं। बहुत स्क्रू होते हैं दोस्तों। देखिए यहाँ पर मैंने अभी स्क्रू खोल दिया और ऊपर का जो कवर है वो भी निकाल देता हूँ। देखिए दोस्तों, जब कभी आप हमें बैकलाइट चेंज करना होता है, यहाँ पर देखिए वीडियोकॉन हो या सेंसई हो, इनका जो डिस्प्ले होता है वो चिपका हुआ होता है। ये बहुत आसानी से निकलता नहीं है। जब निकालने का वक्त आता है तो बहुत सावधानी से इसको निकालना पड़ता है। कभी कभी स्क्रीन क्रैश हो सकती है, टूट सकती है या ब्रेक भी हो सकती है। तो बहुत आसानी से ये निकलता नहीं है। देखिए यहाँ पर चारों तरफ से उसको चिपका दिया है। अभी मैंने उसको स्किप करके
उसको स्क्रीन को निकाल लिया, क्योंकि उसको बहुत टाइम लगा, कम से कम मेरे को 2 घंटे उसको स्क्रीन को निकालने के लिए लगे थे। तो उसको मैंने स्किप करके फिर स्क्रीन को निकाल लिया। और अभी जो बैकलाइट है उसको हम चेक करेंगे कि कौन सी स्ट्रिप ख़राब हुई थी या कौन से एलईडी ख़राब हुए थे कि हमारा एलईडी जो लाइट्स है वो ऑन नहीं हो रहे थे। ओके, तो चलिए यहाँ पर स्क्रू सब निकाल लेते हैं और देखते हैं कौन सी स्ट्रिप ख़राब है। तो चलिए, इसके लिए हमें बैकलाइट टेस्टर का यूज़ करना पड़ेगा। तो बैकलाइट टेस्टर भी हम अभी लगा के दिखाते हैं आपको कि कौन सी अपनी जो एलईडी स्ट्रिप है। देखिए यहाँ पर 3 स्ट्रिप है, इसमें एक भी स्ट्रिप ख़राब हो गई दोस्तों तो ये एक भी चालू नहीं होगी। ये इसका खासियत है। ऐसा नहीं कि भाई एक स्ट्रिप ख़राब हो गई तो एक चल जाए, ऐसा तो होता नहीं। इसमें एक स्ट्रिप ख़राब हो गई तो सब स्ट्रिप बंद गिर जाएंगी, क्योंकि ये सीरीज़ में होता है, पैरेलल में नहीं होता। ओके, तो चलिए यहाँ पर एक सब स्ट्रिप का जो कनेक्शन है वो मैं निकाल लेता हूँ पहले, चेक करने से पहले, क्योंकि रिटर्न सप्लाई मदरबोर्ड को गया तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो इसका जो कनेक्शन है वो पहले निकाल लेंगे, उसके बाद एक एक करके जो मदरबोर्ड टेस्टर होता है, या सॉरी एलईडी टेस्टर होता है, उससे हम चेक करते हैं। चलो ओके, थोड़ा सा अंदर कचरा था, मैंने थोड़ा साफ़ कर दिया उसको। तो चलिए यहाँ पर ये बैकलाइट टेस्टर है, इसकी मदद से हम चेक करते हैं कि कौन सी स्ट्रिप ख़राब है। ओके, तो चलिए यहाँ पर पॉजिटिव नेगेटिव लगा दिया और ये स्ट्रिप ओके है। देखिए यहाँ पर सब लाइट इसकी चालू है। इसके बाद इसको चेक करते हैं, ये भी स्ट्रिप एकदम ओके है। इसको चेक करते हैं, ये देखिए ये ख़राब है। ये जो 3 नंबर की स्ट्रिप है ये बिल्कुल ख़राब है। ये देखिए ये जैसी लग रही है, ये 2 नंबर वाली ओके है। ये भी लग रही, देखिए यहाँ पर 2 नंबर की 3 नंबर की भी लग रही है, लेकिन जो ये लगाता हूँ मैं इसको नहीं लग रही है। तो ये स्ट्रिप ख़राब होने के बावजूद ये जो एलईडी स्ट्रिप थी ये चालू नहीं हो रही थी सब। तो देखिए यहाँ पर एक भी उसका जो एलईडी है ग्लू नहीं कर रहा है या लग नहीं रहा है। सब मैं एक एक करके सब एलईडी को चेक किया हूँ, सबकी सब एलईडी इसकी ख़राब हुई है। देख सकते हैं यहाँ पर एक भी एलईडी इसकी चालू नहीं है, तो इसकी वजह से ये प्रॉब्लम हुआ था। लेकिन दोस्तों एक आपको बात बताता हूँ, कभी भी अभी देखिए कुछ जो टेक्नीशियन है, अभी देखिए 2 स्ट्रिप ओके है लेकिन ये एक स्ट्रिप ख़राब हुई है। तो कुछ टेक्नीशियन करते क्या है कि जो एक एलईडी स्ट्रिप ख़राब हुई है वही एक स्ट्रिप चेंज करेंगे। देखिए ये ओके है ना, तो ये वैसे के वैसे ही बिठा देंगे, और दूसरी भी ओके है तो वैसी की वैसी वो भी बिठा देंगे, और इसकी जगह जो ख़राब हुई है उसकी जगह नए स्ट्रिप लाके उसको ठीक करके ये 2 और वो 1 ऐसे लगा के आपको टीवी चालू कर देंगे और पैसे कम लेंगे, ऐसा होता है। तो लेकिन ये प्रॉब्लम उसका 1-2 महीने में वापस फिर आ जाता है। देखिए ये दोनों स्ट्रिप एकदम ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। लेकिन देखिए यहाँ पर ये बिल्कुल नहीं चालू है, और ये चालू नहीं है ना, तो ये निकाल देंगे, इसकी जगह दूसरा एक ही स्ट्रिप लगाएंगे और इसको लगा के चालू कर देंगे। और ऐसे करने के बाद ये प्रॉब्लम आता है कि ये मैच नहीं करते एक दूसरे को, और जल्दी ही एक तो ये पुरानी उड़ जाएगी या नई जो डाले हैं वो उड़ जाएगी। तो इसके लिए एक ही सोल्यूशन है। देखिए मैंने तीनों नए पट्टी ले लिया है यहाँ पर और तीनों की तीनों ही नए डालूँगा, क्योंकि ये जो वोल्टेजेस होते हैं ये मैचिंग होते हैं। ये कभी 19-20 वोल्टेज हो गए तो एक एलईडी या एक एलईडी की स्ट्रिप है ये ख़राब हो जाती है जल्दी जल्दी। ओके, तो ये ख्याल में रखिएगा, अपना एक एलईडी ख़राब हो गया तो एक एलईडी मत डालिएगा, एक एलईडी स्ट्रिप ख़राब हो गई तो एक एलईडी स्ट्रिप मत डालिएगा तो जितना भी अपने सेट में है उतना सब डालिएगा, क्योंकि ये पूरा फ्रेश हो जाता है और अच्छा सर्विस भी देता है और कुछ दिन के लिए ख़राब नहीं होता। ओके, तो चलिए यहाँ पर अभी देखिए मैंने जो दूसरे एलईडी स्ट्रिप लाया हूँ वो थोड़ा अलग है,
और उसके सॉकेट बैठेंगे नहीं, तो इसके लिए हम उसको निकाल देते हैं और वहाँ पर सोल्डरिंग कर देते हैं। ओके, तो चलिए एक एक करके सबको हम सोल्डरिंग कर देंगे, क्योंकि वो और ये सॉकेट मैचिंग नहीं है। सॉरी। तो चलिए यहाँ पर सोल्डर करते वक्त ये भी देख लेना या इसकी पॉजिटिव नेगेटिव कौन सी साइज़ में है और दूसरी पॉजिटिव नेगेटिव कौन से साइड में है। तीनों की तीनों पट्टी की पॉजिटिव नेगेटिव देख लेना दोस्तों, क्योंकि इसमें थोड़ा भी गलत वायरिंग हो गई तो अपनी ये स्ट्रिप लगने से रही। तो ये देख लेना, क्योंकि इसकी वायरिंग बहुत साथ सोच समझ कर करनी पड़ती है। कभी कभी अभी तो देखिए यहाँ पर तीन स्ट्रिप है, लेकिन कभी 40 इंच 50 इंच आपने कभी खोला है तो उसमें आधे आधी पट्टी आती है या जेड टाइप का कनेक्शन आता है, तो वो थोड़ा सा रिस्की भी होता है कनेक्शन करने के लिए और थोड़ा समझने के लिए भी। तो सबसे पहले जब हम कभी टीवी खोलते हैं तो उसका कनेक्शन समझा लेना कि ये पैरेलल लगा हुआ है या सीरीज़ में लगा हुआ है। ओके, तो चलिए यहाँ पर एक एक करके जो मैंने सब जो स्ट्रिप है उसको मैं लगा देता हूँ यहाँ पर। ओके, अभी हम मदरबोर्ड की अपनी सॉरी एलईडी टेस्टर की सहायता से इसको चेक कर सकते हैं तीनों स्ट्रिप को कि ये चालू हुई या नहीं, लेकिन इसको पहले फिटिंग करेंगे। फिटिंग करने के बाद इसको हम चेक करते हैं। ओके, डायरेक्ट मदरबोर्ड लगा के इसको चेक करेंगे, क्योंकि तीनों की तीनों चालू होना चाहिए। ओके, तो चलिए यहाँ पर रख लेते हैं। उसकी जो सेंटरिंग है वो कम्प्लीटली हमें आना चाहिए। तो चलिए मैंने रखा और देखिए यहाँ पर कम्प्लीटली इसको ओके कर दिया है। और इसके बाद हम इसके ऊपर जो उसका कवर है वो भी डाल देते हैं यहाँ पर। कवर डालते वक्त साइज इधर उधर ना हो जाए। ये देखिए यहाँ पर ये इधर वाली थी। कभी कभी खोलते वक्त थोड़ा सा मार्कर से हमें एक सिंबल या खून भी करना चाहिए उस पर, कि हमें समझना चाहिए कौन सा कोपरा कौन से साइड में है। तो उसके लिए नहीं तो कभी कभी जल्दी में हम निकाल लेते हैं, लेकिन जल्दी बिठा नहीं पाते, उसके लिए वक्त बहुत जाता है। तो उसके लिए ये करना ज़रूरी है। ओके, चलिए यहाँ पर मैं कम्प्लीटली रख लेता हूँ उसको। इससे क्या होता है, फास्ट काम होता है। ये देखिए ये अभी फिटिंग हो गया। अभी इसके ऊपर बैक कवर डाल देते हैं इसको कुछ नहीं, ये अभी डालने के बाद हमें खाली प्रेस करना है इसको। कम्प्लीटली डालने के बाद ऐसा यहाँ पर जैसे उसके अंदर खटके होती है, ऐसी थोड़ी सी प्रेस करेंगे तो बैठ जाता है, लेकिन परफेक्टली फिटिंग होना चाहिए। थोड़ा भी इधर उधर हो गया तो फिटिंग में प्रेस में नहीं आएगा, प्रेस भी नहीं होगा। ओके, तो देखिए यहाँ पर इस तरह से उसको प्रेस करना पड़ेगा, इस तरह से। ओके, तो चलिए इस तरह से हमारा ये जो कवर है बैठ गया। ये काम बहुत नाजुकता से करना पड़ता है और सावधानी से करना पड़ता है, क्योंकि इसमें थोड़ा भी इधर उधर हो गया तो ये टूट जाएगा या टूट सकता है। इससे भी नाजुक उसकी स्क्रीन होती है, डिस्प्ले होता है, तो उसको भी संभाल के ही काम करना पड़ता है। ओके, चलो, तो इस तरह से ये कवर ओके हो गया। अभी हम इसके ऊपर स्क्रीन डालते हैं।
स्क्रीन बिठाने के लिए बहुत सावधानी से काम करना पड़ता है। देखिए यहाँ पर कम्प्लीटली देख लेना, ऊपर नीचे कभी हो गया तो स्क्रीन भी तिरछी हो जाती है और स्क्रीन तड़क सकती है या टूट सकती है। तो चलिए यहाँ पर अभी हम पहले चेक करेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने जो बैकलाइट है ये टेस्ट कर दिया, क्योंकि फिटिंग होने के बाद फिर नहीं लगा तो प्रॉब्लम। तो ये देखिए यहाँ पर आईने में आपको दिख रहा है, मैंने मदरबोर्ड लगाया हूँ यहाँ पर, और बैकलाइट भी चेक कर लिया, क्योंकि स्क्रीन लगाने के बाद कभी ऐसा प्रॉब्लम आता है, लाइट नहीं लगते तो प्रॉब्लम आ जाता है। तो इससे पहले हमें ये चेक करना होता है। ओके, तो चलिए हमारा बैकलाइट ओके चालू हो चुका है, और अभी इसके ऊपर हम ये जो स्क्रीन है ये डाल देते हैं। देखिए एकदम सावधानी से रखना है उसके ऊपर, और थोड़ा भी इधर उधर जो कोपरा होता है वो इधर उधर नहीं होना चाहिए, क्योंकि कभी कभी हम प्रेस करते ऊपर से उसका कवर, तो वो टूट सकता है या प्रॉब्लम आ सकता है उसमें। और देखिए मैंने जब कवर को निकाला हूँ यहाँ पर सेलो टेप से इसको चिपका दिया है स्केलर पीसीपी को, और अभी निकाल दिया हूँ। देखिए यहाँ पर ऊपर का कवर मैं लगा देता हूँ। यहाँ पर एकदम सावधानी से यहाँ पर लगाना है आपको, इस तरह से। ओके, तो चलिए यहाँ पर हमारा जो कवर है वो लग चुका है। ओके, दोस्तों ऐसे बहुत सारे जो वीडियो है मेरे चैनल पे है, और आप देख सकते हैं वहाँ पर, और वहाँ पर जो वीडियो है आप देख सकते हैं, और उसमें जो आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ उसमें लाइक करना, शेयर करना, और ऐसे अपने दोस्तों तक पहुँचाने के लिए उसको शेयर करना। और चैनल को मेरे सब्सक्राइब नहीं किया होगा चैनल को, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसे बहुत सारे जो वीडियो मैं बनाता हूँ वो आप तक पहुँच सकते हैं सब्सक्राइब करने से। ओके, तो चलिए यहाँ पर टीवी को मैंने अभी फिटिंग कर दिया है, और मदरबोर्ड को फिटिंग कर देता हूँ। और फिटिंग करने के बाद आपको मैं ऑन भी करके दिखा देता हूँ कि पिक्चर ओके आया है कि नहीं आया है। तो चलिए यहाँ पर स्क्रू वगैरह लगा देता हूँ, और वीडियो में आप अंत तक रहे इसके लिए शुक्रिया, धन्यवाद। क्योंकि इसमें कभी आप थोड़ा बहुत स्किप कर गए तो इसमें समझ में नहीं आता कि कहाँ से कहाँ स्टार्ट हुआ था और कहाँ एंड हो गया। तो इसके लिए ज़रूरी है कि वीडियो को लगातार देखते रहना। तो देखिए यहाँ पर मदरबोर्ड को मैं फिटिंग कर देता हूँ अच्छी तरह से, क्योंकि इसमें रिस्क बहुत होता है, क्योंकि ऐसे आप चेक करेंगे मदरबोर्ड को लगा के पिक्चर देखने के लिए, कभी इधर उधर वायर टच हो गई तो मदरबोर्ड डायरेक्ट डेड हो सकता है, ये कभी भी देख लेना। तो उसके लिए कभी चेक करना होता है, जो मैंने पहले अभी चेक किया हो बैकलाइट को, वैसे ही इसको चेक करना है। तो थोड़ा सा इसको अपना जो मदरबोर्ड फिटिंग करके लगे तो बैक कवर बाद में लगा लेना, लेकिन मदरबोर्ड को कम्प्लीटली फिट करके ही उसको चेक करना। ओके, तो चलिए यहाँ पर मदरबोर्ड को फिट किया हूँ। यहाँ पर मैं एक दो स्क्रू और लगा देता हूँ इसके, और जो कनेक्शन की वायर है डिश की वो भी लगा देता हूँ। ओके, चलो तो अभी डिश की वायर लगा देंगे यहाँ पर, और चेक करते हैं। ये अपनी डिस्प्ले की वायर है, डिस्प्ले की नहीं सॉरी, इसकी क्या बोलते हैं इसको, कीबोर्ड की, और ये स्पीकर की। ओके, तो ये देखिए अपना ये जो कम्प्लीटली मदरबोर्ड भी फिटिंग हो चुका है, और सॉकेट भी सब अभी लग चुके हैं। इस तरह से सॉकेट भी लग चुके हैं।
ओके, अभी मैं आपको चेक करके बताता हूँ। चलिए, यहाँ पर जो हमारा अभी तक का जो मेहनत थी, ये मेहनत जब हमारा टीवी स्क्रीन पर पिक्चर आएगा तभी मेहनत सफल हो जाएगी। ओके, तो चलिए मैं आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, थैंक यू। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये देखिए पिक्चर आ चुका है। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही कुछ लेकर, नया वीडियो लेकर। ओके, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।